अस्सलाम वालेकुम जी। हॉट एंड साउंड सूप बना रहे थे, इसकी भी रेसिपी आप लोग से शेयर करेंगे। तो पहले हम इसकी यखनी निकाल लेंगे। ये हमने थोड़ी सी अदरक और थोड़ा से लहसुन के पीसेस डाल दिए हैं, और ये एक हाफ ब्रेड पीस हमने ब्रेस्ट फिले का चिकन का डाल दिया है, और एक हमने प्याज काट के डाल दिया है। अब हम इसकी यखनी पहले निकालेंगे, और फिर ये सब्ज़ी में हमारे पास है जी बंद गोभी है, शिमला मिर्च है, हरा प्याज है, गाजर है, और थाई चिली है, एक चिकन स्टॉक है, और ये हमारे पास चिली सॉस है। इसका हम एक राइस स्पून चम्मच लेंगे। ये हमारे पास सोया सॉस है, सिरका है, ये हमारे पास मस्टर्ड सॉस है, इसका एक हम चम्मच ले लेंगे। डार्क ये हमारे पास डार्क सोया सॉस है, इसमें सूप का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इसका भी हमने 1.5 चम्मच लिया है। ये सारी सॉसों को हमने इसमें मिक्स कर लिया है। ये एक हमने ब्राउन शुगर का शाशा लिए, ये हम शामिल इसमें कर देंगे, और ये सॉस हमारी तैयार हो गए हैं। अब हम पहले यखनी निकाल लेते हैं जी। हम थोड़ा सा इसमें नमक शामिल कर देंगे, क्योंकि वो हमारी बाकी चीज़ों में भी नमक है, तो हम ज़्यादा नमक में यखनी में डालेंगे जी। यखनी में हमने पानी शामिल कर दिया, कोई 1.5 लीटर के करीब। अब हम इसको चूल्हे पे रख देंगे, और इसको यखनी को तैयार होने देंगे, और जब तक हम बाकी चीज़ों को चॉप कर लेंगे, छोटा छोटा काटेंगे जी। हमारी यखनी में ऑयल आ गया है, ये हम ऊपर से वाइट ये झाग उतार देंगे। ये हमने इसको पकने देना है जब तक इसकी यखनी तैयार होगी। ये चिकन को हमने खूब गलने देना है, अभी कोई 10 मिनट और। ये यखनी हमारी हो गई है। अब हम इसमें से चिकन निकाल लेंगे, और बाकी यखनी हम फिल्टर कर लेंगे। जी, एक बर्तन में हमने 1 चम्मच के करीब बटर ले लेना है, और थोड़ा सा हमने लहसुन अदरक चॉप किए, थोड़ी सी अदरक काट लिए, और ये चिकन के हमने रेशे बना लिए, और ये हमारे पास गाजर भी हमने काट लिए, शिमला मिर्च और ये हरे प्याज का काट लिए, शिमला मिर्च और ये हरे प्याज का ये हम बाद में एंड में डालेंगे। सूप में हम ये हरा प्याज का बाकी हिस्सा शामिल करेंगे, और थाई मिर्चें भी काट ली ये भी, और बंद गोभी ये डालेंगे, और यखनी में हम शामिल करेंगे कुटी हुई क्रश ब्लैक पेपर डालेंगे, और एक स्टॉक चिकन, और थोड़ा सा सॉल्ट, और बाकी हमने ये सॉसें तो आपको बता दी थी ना कि हमने ये इधर बटर हमारा हो गया। इसमें हम अदरक और लहसुन डाल के हल्का सा फ्राई करेंगे।
इससे इसका बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है। जी हल्का सा ब्राउन हो गया। अब हम चिकन और ये गाजर शामिल कर देंगे और इसको हल्का सा फ्राई करेंगे। हम बाकी चीज़ें भी डाल देंगे। जी हमने बाकी चीज़ें इसमें डाल दी हैं और ये शिमला मिर्च और ये प्याज का, हरे प्याज का बाकी था हम सूप तैयार होने के बाद थोड़ी देर पहले डालेंगे। बस इसमें अब हम यखनी शामिल कर देंगे। जी इसमें ये बाकी चीज़ें भी ऐड कर देंगे। और अब हम इसको पकने देंगे। जी अब हम इसको ढाँप देंगे, इसको बॉयल आने देंगे 2-3, फिर हम कॉर्नफ्लोर शामिल करेंगे। जी 2 चम्मच हमने कॉर्नफ्लोर भी घोल लिया और इसी तरह हमारा बॉयल भी 3-4 आ गए इसमें सूप में। अब हम कॉर्नफ्लोर शामिल कर देंगे और फिर पकने देंगे। जी हमने इतना गाढ़ा रखना है। आपको अगर और कॉर्नफ्लोर की ज़रूरत हुई तो आप और डाल देना। ये हम शिमला मिर्च और प्याज का हरा ये भी हम डाल देंगे और ये एक हमने अंडा फेंट के रखा है, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। जी हॉट एंड सावर सूप हमारा बन के तैयार है। ये देखें अब हम बॉल में भी आपको निकाल के दिखा देते हैं। जी माशाल्लाह देखें कितना अच्छा सूप हमारा तैयार हुआ है। अब हम चूल्हा बंद कर देंगे। जी हमने निकाल दिया बाउल में और आप बनाएं, ट्राई करें। आपको ऐसे ही होगा, मेहमान आपके आए खाने पे आए हुए हैं तो वो कहेंगे कि जी रेस्टोरेंट से मंगवाया। ये बहुत अच्छा सूप है। बहुत शुक्रिया जी। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।